रहे हैं बस धुआं ही नजर आ रहा है इसमें। चला गया वो रेस्ट करने जा रहा है। साड़ी यार पता नहीं पहाड़ियाँ नहीं छोड़ी जाती, पहाड़ियों की सीट भी चढ़ी जाती है। मेरी सीट में जाके तस्वीर खींच जो हो रहा है निकल अभी देख रहे हैं ना। जो आखिरी खिड़कियाँ होती है ना, हमने उसमें से देख रहे होते हैं। आखिरी खिड़की में जहाँ से धुआं निकल रहा है उसके साथ जो रस्सी लटकी है उसके साथ हम लग गया।